नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। भीषण कालबैशाखी प्रभाव में राज्य में 24 घंटे बिजुली घड़घड़ी सांग को वज्रपात संभावना नहीं मयूरभंज समेत 11 जिला को जारी होती येलो वार्निंग और पुणी ताती बढ़िया नहीं सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। पश्चिम समेत आभ्यंतर जिलार प्राय अंचल में पुणी ग्रीष्म ताती बढ़िया सांग को अधिकांश स्थान में गुड़गुड़ी जारी रही 4टी जिला को जारी होती येलो वार्निंग। विशेषकर बौद्ध सोनपुर बरगड़ और बलांगीर जिले में आज भीषण ग्रीष्म तातीर संभावना रही 43 ରୁ 46 डिग्री मध्य पारद वृद्धि पाइबा नहीं सूचना देछि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। एसो सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर देवगढ़ अनुगुल समेत कलाहांडी और नुआपड़ा जिले में आज भीषण ग्रीष्म तातीर संभावना रही 43 ରୁ 45 डिग्री मध्य पारद वृद्धि पाइबा नहीं सूचना देछि पाणीपाग विभाग। एपटे राज्य में दिनकू दिन सक्रिय होउछि दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रभाव में 9 तारिख ठारू राज्य में देखा मिलिब प्रबल वर्षा। अधिकांश जिले में कोहला पाग सांग को वर्षा जारी रहिबो। तेबे केउं सबु जिला मानकु बिजुली घड़घड़ी सांग को वर्षार संभावना रही आसुथिबा मौसुमी प्रभाव में राज्य में केबेठारू वर्षा हेबो एवं केउं सबु जिला मानकरे आगकु प्रबल वर्षा देखा मिलिबो से नै पाणीपाग विभाग कौन नुआ रिपोर्ट जारी करछि निश्चय जानि रखंतु। एथिसो आज प्राक मौसुमी प्रभाव में केउं सबु जिला मानकरे हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा सांग को घूर्णिझड़ नै सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग निश्चय जानि रखंतु। तेबे भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्रରୁ मिलिथिबा सूचना अनुसार गतकाली राज्यर उपकूल जिलागुड़िक देखा मिली बिजुली घड़घड़ी दक्षिण उपकूल जिला समेत दक्षिण आभ्यंतर जिलागुड़िक बिजुली घड़घड़ी सांग को वर्षा हो जाइछि। तेबे गत 24 घंटा मध्य सुंदरगढ़ जिले में देखा मिली प्रबल वर्षा 34.4 मिलीमीटर वर्षा होता बेले ढेंकानाल में 30.1 मयूरभंज में 29 मिलीमीटर वर्षा होती सुंदरगढ़ में 22 मिलीमीटर अनुगुल में 18 रही बेले खुर्धार 17 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड होती पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि। आगामी 24 घंटा मध्य पुणी भीषण कालबैशाखी प्रभाव में राज्य में 8टी जिले में बिजुली घड़घड़ी सांग को वज्रपात लगी रही 4टी जिले में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि। यासो आ समस्त जिला मानकरे आज पाग सुखिला रहिबो। गोटे किंवा 2टी स्थान में हालुका वर्षा सांग को पुणी भीषण गुड़ुगुड़ी सांग को ग्रीष्मताती जारी रहिबा नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि। तेबे मयूरभंज केउंझर अनुगुल गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट और कंधमाल जिले में आज भीषण कालबैशाखी सांग को बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात लगी रहिबो हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा नहीं कोरापुट रायगड़ा गजपति और गंजाम जिला को पाणीपाग विभाग पक्षरु अलर्ट जारी होइछि। तेबे समस्त जिला मानकरे आगामी 24 घंटा मध्य गोटे किंवा 2टी स्थान में हालुकार मध्यम धरणर वर्षा सह आगामी 3 दिन पर्यंत कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा जारी रहिबो। 9 तारिख ठारू दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रभाव में दक्षिण ओडिशा देखा मिलिबो हालुकार मध्यम धरणर वर्षा। पाग कोहला सांग को मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम पुरी खोर्धा समेत उत्तर उपकूल जिलागुड़िक गोटे 2टी स्थान में वर्षा हेबो एने पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि।